हेलो एवरीवन, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव बायोलॉजी लर्निंग। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं किंगडम मोनेरा, विच इज़ द फर्स्ट किंगडम अकॉर्डिंग टू आरएच विटेकर्स क्लासिफिकेशन। सी, एनिमल्स एंड प्लांट्स ये दो मेजर ग्रुप्स थे जो लिनेस ने बनाए थे वाइल क्लासिफाइंग ऑर्गेनिजम्स। लेकिन बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं जो ना प्लांट ग्रुप में आए ना एनिमल ग्रुप में आए। सो उस क्लासिफिकेशन को बेटर बनाने के लिए आरएच विटेकर ने सभी ऑर्गेनिजम्स को 5 ग्रुप्स में बांट दिया, जिन्हें हम किंगडम कहते हैं। देर आर 5 किंगडम्स प्रेजेंट: किंगडम मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे एंड एनिमेलिया, जिसमें से फर्स्ट आज हम डिस्कस कर रहे हैं। सो बैक्टीरिया आर द सोल मेंबर्स ऑफ किंगडम मोनेरा। बैक्टीरिया आर मोस्ट अबंडेंट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट ऑन अर्थ। दे आर यूबिक्विटस। यूबिक्विटस का मतलब ये है कि दे आर फाउंड इन ऑल टाइप्स ऑफ हैबिटेट्स, सॉइल, वाटर, होस्ट, एक्सट्रीम कंडीशंस, हर जगह बैक्टीरिया आपको मिल जाएंगे। बैक्टीरिया आर एक्सट्रीमोफाइल्स, इट मीन्स दे आर फाउंड इन एक्सट्रीम कंडीशंस ऑल्सो, लाइक हॉट स्प्रिंग्स। अदर देन दैट, बैक्टीरिया आर ऑटोट्रॉफिक और हेटरोट्रॉफिक। दे कैन सर्वाइव ऑन एनी मोड ऑफ न्यूट्रिशन बेस्ड ऑन देयर सेलुलर स्ट्रक्चर। If we talk about the shapes of bacteria, there are 4 common shapes. Spherical bacteria are known as coccus, for example Staphylococcus aureus. Rod-shaped bacteria are also called as bacillus, for example E. coli or Lactobacillus acidophilus. Spiral bacteria are known as spirillum, for example Helicobacter pylori. And coma-shaped bacteria are known as vibrium, for example Vibrio cholerae. अब किंगडम मोनेरा को 2 ग्रुप्स में डिवाइड किया गया, आर्की बैक्टीरिया एंड यू बैक्टीरिया। आर्की बैक्टीरिया आर द ओल्डेस्ट लिविंग ऑर्गेनिजम्स ऑन अर्थ। दे आर एनएरोबिक, इट मीन्स दे कैन रेस्पायर विदाउट ऑक्सीजन, एंड देयर सेल वॉल इज मेड अप ऑफ स्यूडो म्यूरिन, अ कंपाउंड दैट मेक्स देयर सेल वॉल डिफरेंट फ्रॉम द यूजुअल बैक्टीरियल सेल वॉल। They do not have any membrane-bound organelles and their transcription pattern is unique. Means उनका genetic structure जब अपने आप को express करता है तो उसका transcription pattern अलग होता है बाकी के bacteria से। There are 3 types of archaebacteria. For example, halophiles, which are found in areas that are extremely salty, for example, Helicobacter salinarum. Thermophiles or thermoacidophiles, जो कि hot springs में मिलते हैं जहाँ temperature बहुत ज़्यादा होता है, for example, Thermus aquaticus. And methanogens, which are found in marshy areas and also in the gut of cattle, for example, Methanococcus genaci. So, ये 3 categories हैं archaebacteria की। If we talk about eubacteria are also known as true bacteria. जहाँ पे भी EU ये word आ जाता है इसका मतलब होता है true. So these are the actual bacteria which we see now. These bacteria, they have got their cell wall made up of a compound called as peptidoglycan. It is TI instead of Y, I made a mistake here. And they may have a flagellum if they are movable. If they are motile, if they can move from one place to another, they'll also have a flagellum attached to the single cell. There are 2 types of eubacteria, autotrophic and heterotrophic. Autotrophic bacteria can make their own food. Heterotrophic bacteria depend on others for their nutritional requirements. Autotrophic bacteria can further be of 2 types, photosynthetic and chemosynthetic. Photosynthetic autotrophic bacteria वो होते हैं जो sunlight की मदद से अपने खाने को बना सकते हैं। Chemosynthetic bacteria वो होते हैं जो अपने खाने को sunlight की मदद से नहीं बल्कि अलग अलग chemicals को oxidize करके बनाते हैं। If you look at the characteristics of photosynthetic bacteria, they are unicellular, colonial, means group में मिलते हैं, they can be marine or terrestrial, they have chlorophyll, for example, cyanobacteria में chlorophyll A होता है, जो कि usually plants में present होता है. So, cyanobacteria is also known as blue-green algae, it can prepare its own food. Mostly, ये polluted water bodies में मिलते हैं. Another example is nostoc, जो कि atmosphere से nitrogen को fix करता है in the cells, which are known as heterocysts. Chemosynthetic bacteria oxidize chemical compounds like ammonia, nitrites and nitrates to make ATP. मतलब वो अपनी energy को बनाते हैं अलग-अलग chemical compounds को oxidize करके. For example, Paracoccus species.
हेटरोट्रॉफिक बैक्टीरिया अपना फूड दूसरे ऑर्गेनिज्म से ऑब्टेन करते हैं, या तो वो डिकम्पोजर्स होंगे जो कि डेड एंड डिकेइंग मैटर्स पे फीड करेंगे, या तो वो पैथोजेंस होंगे जो कि किसी होस्ट की बॉडी में जाके अपना न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करेंगे। फॉर एग्जांपल अगर हम पैथोजन की बात करें तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्यूलोसिस, जो ट्यूबरक्यूलोसिस का पैथोजन है जो उसे कॉज करता है, वो एक हेटरोट्रॉफिक बैक्टीरिया है बिकॉज इट ऑब्टेन्स इट्स न्यूट्रिशन फ्रॉम द होस्ट हु गेट्स डिजीज्ड। सो आई होप आज का किंगडम मोनेरा का कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा। इफ़ यू हैव एनी डाउट डू मेंशन इट इन द कमेंट बॉक्स। थैंक यू।